अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैर खैरत से होंगे। दोस्तों, आज मैं आपको डिकोल्ड सिरप के बारे में बताता हूँ कि डिकोल्ड सिरप किस लिए इस्तेमाल किया जाता है, इस्तेमाल करने का तरीका क्या है, यूजेस क्या है, डोज क्या है, बेनिफिट्स क्या है और साइड इफ़ेक्ट क्या है। मुकम्मल तफसील के साथ बात करते हैं इसी मुख्तसर वीडियो में। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अब तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे इस चैनल इन्फॉर्मेशन ऑफ मेडिसन को सब्सक्राइब करो और साथ ही मौजूद बेल की आइकॉन पर क्लिक करो ताकि हर नए आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप पहले से हासिल कर सके। दोस्तों, बहुत ही सिंपल वीडियो है और बहुत ही मुख्तसर। स्किप नहीं करो, इन तक लाजमी देखो ताकि आपसे कोई भी चीज़ मिस ना हो जाए। दोस्तों, ये डिकोल्ट कफ सिरप है। ये सिरप खांसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है, नज़ला ज़ुकाम के लिए इस्तेमाल किया जाता है, खुश्क खांसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है, बलगमी खांसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है, गले की खराश के लिए इस्तेमाल किया जाता है, सीने के जलन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। कफ खांसी के लिए बहुत ही बेहतरीन सिरप है। दोस्तों, डिकोल्ड सिरप यानी कि कफ सिरप बहुत ही बेहतरीन सिरप है नज़ला ज़ुकाम खांसी के लिए। इसके अलावा दोस्तों, अगर कफ यानी कि खांसी और नज़ला की वजह से बुखार हो तो उस कंडीशन में भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। डिकोल्ड कफ सिरप बहुत ही बेहतरीन है नज़ला ज़ुकाम खांसी के लिए और साथ ही बुखार के लिए। यहाँ पर दोस्तों एक्सपायरी डेट दिखाते हैं और प्राइस दिखाते हैं, फिर इसके साइड इफेक्ट पर बात करते हैं और डोज पर बात करते हैं। दोस्तों, डिकोल्ड सिरप प्राइस है 130 यानी कि 130 रुपये 10/2025 एक्सपायरी डेट है। दोस्तों, अगर यूजेस पर बात की जाए यानी कि डोज पर, तो इस्तेमाल करने का तरीका ये है कि बड़े 2-2 चम्मच 3 टाइम इस्तेमाल कर सकते हैं और 6 साल से बड़े उम्र के जो बच्चे हैं वो 1 चम्मच 3 टाइम इस्तेमाल कर सकता है। ये थी दोस्तों डोज और बेनिफिट्स। अब बात करते हैं इस सिरप के साइड इफेक्ट पर यानी कि इस्तेमाल करने से क्या नुकसान होते हैं। दोस्तों, हर मेडिसिन के बेनिफिट्स के साथ साथ साइड इफेक्ट होता है, लेकिन अगर आप सही तरीके से इस्तेमाल करते हो तब डिकोल्ड यानी कि कफ सिरप के कुछ खास साइड इफेक्ट नहीं होते हैं। बहुत ही बेहतरीन और सेफ मेडिसिन है। लेकिन अगर इसके साइड इफ़ेक्ट भी हो जाए तो इसके साइड इफ़ेक्ट में उल्टी आ सकती है, सर चकरा सकता है, मैदे में दर्द हो जाता है, पेट में दर्द हो जाता है और जिस्म पर कभी-कभार रैशेज़ होते हैं। ये दोस्तों डिकोल्ड कफ सिरप के बारे में कुछ तफ़सील। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सादा और आसान लफ्ज़ों में बयान किया हुआ वीडियो पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करो और मेरे इस चैनल इन्फॉर्मेशन है मेडिसन को ज़रूर सब्सक्राइब करो। मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त हो। अल्लाह हाफ़िज़।